साथियों नमस्कार। आज के हमारे इस वीडियो में मैं आपको जानकारी देने वाला हूं कि गर्मी के मौसम में आप जो पशुओं में खांसी हो जाती है बदलते मौसम के कारण, तो उसे आप कैसे दूर कर सकते हैं। और यही प्रश्न लगातार हमारे एक सब्सक्राइबर भाई कर रहे हैं जिनका नाम है हरीश बाबू। और इन्होंने पूछा है, सर जी मौसम में गाभिन पशु की खांसी रोकने के लिए घरेलू इलाज बताइए प्लीज़। यानी मौसम गर्म है, ऊपर से भैंस भी गाभिन है, भैंस ही बताइए ना आपने, गाभिन पशु के लिए कहा है तो कोई बात नहीं। मौसम गर्म और इधर से पशु गाभिन है तो उस कंडीशन में आप क्या करेंगे कि उसकी खांसी रुक जाए। और देसी फॉर्मूला इन्होंने पूछा है, तो देखिए देसी फॉर्मूले में सबसे बेस्ट जो चीज़ है खांसी के लिए वो है शहद। नंबर 1 पर जो चीज़ आ रही है वो है फ्रेंड्स शहद। शहद यानी हनी, और हनी हमें लेना है 50 ml ओडी, यानी दिन में एक बार 50 ml आपको देना है, कंटिन्यूसली 5 दिन तक देना है। लेकिन इसमें जो चीज़ हमें मिलानी है वो है फ्रेंड्स हल्दी। हल्दी के बगैर इसका इतना रिजल्ट नहीं रहेगा, तो दूसरी चीज़ पर है हल्दी। तो आप हल्दी दें। हल्दी कितनी देनी है? मात्र 20 ग्राम। गाभिन के लिए 20 ग्राम अगर आप रोज़ हल्दी देते हैं ओडी इंटू 3 डे तो कोई तकलीफ नहीं है। 3 दिन तक आप इसे हल्दी में मिला के दे दें शहद को, और 2 दिन शहद को आप अलग दे देना। मात्र 5 दिन में ही आप पाएंगे कि जो खांसी की शिकायत है वो कम हो जाएगी और धीरे धीरे करके दूर भी हो जाएगी।